श्री गौतमादि पद्म अद्भुत पुण्य बंध मुद्योतिताखिल ममोघ मघ प्रणाशम वक्षे जिनेश्वर महं प्रणिपत्य तथ्यन निर्वाण कारण मशेष जगद्धितार्थम जयति भगवान हेमं भुज प्रचार विजृंभिता वमर मुक्तच्छायुद्गीर्ण प्रभा परिचुंबितौ कलुश्रद्या मानुद्भ्रांता परस्पर वैरिण विगत कलुषा पादौ यस्य प्रपद्य विशस्वसु तदनु जयति श्रियां धर्म प्रवृद्ध महोदय कुगति विप्त क्लेशाद्योषौ विपाशयति प्रजा परणतनयस्यांगी भावाद्विवेक्त विकल्पितम् भवतु भवति स्त्रातीर्थेधा जिनेन्द्र बचो मृतम् तदनु जयता जनि वित्तिः प्रभंग तरंगिणी प्रभो विग्मद्रव्य द्रव्य स्वभाव विभाविनी निरुपम सुख सेदन द्वारं विघट्य निरर्गलम विगत रसम मोक्षं देयान् निरत्यम अव्ययम् अर्हत सिद्धाचार्यो पाद्यायेभ्यस्तथा च साधुभ्यः सर्व जगत बंदेभ्यो नमोस्तु सर्वत्र सर्वेभ्य मोहादि सर्व दोषा रिघात केभ्य सदा हत रजोभ्य विरहित रहस्कृतेभ्य पूजार्हेभ्यो नमोर्भ्य छांत्यार्जवादि गुणगण सुसाधनं सकल लोक हित हेतु शुभधामनि धातारं वंदे धर्मंजनेन्द्रोक्तं मिथ्या ज्ञान तमो व्रत लौकिक ज्योतिरमित गम योगी सांगोपांग मजेयं जैनं वचनं सदा वंदे भवन विमान ज्योतिर्व्यंतर नरलोक विश्व चैत्यानि त्रिजगत विवंदितानां वंदे त्रेधा जिनेन्द्राणां भुवनत्रेपि भुवनत्र्याधिपाभर्च तीर्थकर्तीणां वंदे भवाग्नि शांत्यै विहुवानामालयालीस्ता इति पंच महापुरुषाः प्रणुता जिन धर्म वचन चैत्यानि चैत्यालयाश्च विमलां दिशन्तु बोधिं बुज्जनिष्ठां अकृतानि कृतानि च प्रमेय द्युतिमन्ति द्युतिमत्सु मन्दिरेषु मनुजामर पूजितानि वन्दे प्रतिबिम्बानि जगत्त्रये जिनानां द्युतिमण्डल भासुरांग यष्टिः प्रतिमा प्रतिमा जिनोत्तमानां भुवनेषु विभूतये प्रवृत्ता वपुषा प्राञ्जलिरश्मि वन्दमानः विगतायुध विक्रिया विभूषा प्रकृतिस्था कृतनाञ्जनेश्वराणां प्रतिमाः प्रतिमा ग्रहेषु कांत्या प्रतिमाः कल्मशान्तये विवन्दे कथयन्ति कषाय मुक्ति लक्ष्मीं परया शांततया भवान्तकानां प्रणमाम्यभिरूप मूर्ति मन्त्र प्रतिरूपाणि विशुद्धये जनानां यदिदं मम सिद्ध भक्ति नीतं सुकृतं दुष्कृतं भर्तुं रोदितेन पटुना जिन धर्म एव भक्तिर्भवता जन्मनि जन्मनि स्थिरामे अर्हतां सर्वभावानां दर्शनं ज्ञान संपदां कीर्तिष्यामि चैत्यानि यथा बुद्धि विशुद्धये श्रीमद्भवन वासस्था स्वयं भासुर मूर्तया वंदितानो विदेयासु प्रतिमाः परमांगतिं यावन्ति सन्ति लोकेस्मिन् अकृतानि कृतानि च तानि सर्वाणि चैत्यानि वन्दे भूयांसि भूतये एव्यन्तर्विमानेषु स्थेयांसः प्रतिमा ग्रहा ते च संख्यामतिक्रान्ता सन्तु नो दोष विच्छिदे ज्योतिषामथ लोकस्य भूतयेद्बुध संपदः ग्रहा स्वयंभुवा सन्ति विमानेषु नमामि तान् वंदे सुरकिरीटाग्र मणिच्छायाभिषेचनम् याः क्रमेणेव सेवन्ते तदर्चाः सिद्धिलब्धये इति स्तुति पतातीत श्रीभृतामर्हतां मम चेत्यानामस्तु संकीर्तिः सर्वा श्रवनिरोधिनी।
अर्हन महानदस्य त्रिभुवन भविजन तीर्थ यात्रिक दुरितम प्रक्षाल नेक कारण मतिलौकिक कुहुक तीर्थमुत्तम तीर्थम लोकालोक सुतत्व प्रत्यवबोधन समर्थ दिव्य ज्ञान प्रत्यय बहत प्रवाहम व्रतशीलामल विशाल कुल द्वितीयम शुक्ल ध्यानस्तिमित स्थित राजद्राज हंस राज तमस्कृत स्वाध्याय मंद्र घोषण नाना गुण समिति गुप्ति सिक्ता सुभगम क्षांत्यावर्च सहस्रन सर्वदया बिकच कुसुम बिल्ल सल्लतिकम दुस्सह परिशाख्य दुत्तर रंग तरंग भंगुर निकरम व्यपगत कषाय फेनन राग द्वेषादि दोष शैवल रहितम अत्यस्त मोह करदम मति दूर निरस्त मरण मकर प्रक्रम ऋषि वृषभ स्तुति मंद्रो द्रेकित निर्घोष विविध विहगत ध्वानम विविध तपो निधि पुलिनं सास्रौ संवरण निर्जरा निश्रवणम गणधर चक्र धरेन्द्र प्रवति महाभव्य पुंडरीकै पुरुषै बहुवी स्नातम भक्त्या कलिकलुष मलाप कर्षणार्थ ममेयम अवतीर्ण वता स्नातुं ममापि दुस्तर समस्त दुरितं दूरं व्यवहरतु परम पावन मन निजय स्वभाव भाव गभीरम अताम्र नयनोत्पलन सकल कोपवन निर्जया कटाक्ष शर मोक्षहीन मविकार तो द्रेकतः विषाद मद हानितः प्रहसिताय मानं सदा मुखं कथयतीव ते हृदय शुद्धि मात्यंतिकी निराभरण भासुरं विगत राग वेगोदया निरंबर मनोहरं प्रकृति रूप निर्दोषतः निरायुध सुनिर्भयं विगत हिंस हिंसाक्रमा निरामिष सुतृप्ति मद विविध वेदनानां क्षयात् मितस्थित नखांगजं गत रजो मल स्पर्शनं नवांबुरु चंदन प्रतिम दिव्य गंधोदयं रविंदु कुलिशादि दिव्य बहुलक्षणालंकृतं दिवाकर सहस्रभासुरमपि क्षीणानां प्रियं हितार्थ परिपंथि भी प्रबल राग मोहादि भी कलंकित मना जनो यदि विवीक्षशो शुद्यते सदाभिमुखमेव यज्जगति पश्यतां सर्वतः शरद विमल चंद्र मंडल में उत्थितं दृश्यते तदेतद मरेश्वर प्रचल मौलिमाला मणि स्फुरत किरण चुंबनीय चरणार बिंदद्वयम् पुनातु भगवज्जिनेन्द्र तव रूप मंधीकृतं जगत सकल मन्य तीर्थ गुरु रूप दोषोदये मानस्तंबा सरांसी प्रविमल जल सत्खातिका पुष्पवाटी प्राकारो नाट्यशाला द्वितीय मुवनम वेदिकांतर ध्वजाद्याः सालह कल्पद्रुमाणां सुपरिवृत वनम स्तूप हरमावली च प्राकहरा स्फाटिकोंत नसुर मुनि सभा पीठिकाग्रे स्वयंभु वर्षेषु वर्षांतर पर्वतेषु नंदीश्वरे यानि च मंदरेषु यावन्ति चेत्यायतनानि लोके सर्वाणि वंदे जिन पुंगवानां अवनितलगतानां कृतमाकृतमानां वनवनगतानां दिव्य वैमानिकानां इह मनोजकृतानां देवराजार्चितानां जिनवर्णिलयानां भावतोऽहं स्मरामि जम्बूधातिकी पुष्करार्ध वसुधा क्षेत्रत्रये ये भवांस चंद्रांभोजसि कंठिकंटकनक प्रावटगना भाजिना सम्यक् ज्ञान चरित्र लक्षण धरा दग्धाष्ट कर्मेन्दना भूतानागत वर्तमान समये तेभ्यो जिनेभ्यो नमः श्रीमन्मेरौ कुलाद्रौ रजदीर्वरे साल्मलौ जम्बुवृक्षे बक्षारे चैत्य वृक्षे रत्करुचके कुंडले मानुसांके इस्वाकार अंजनांद्रौ दधिमुख सुकरे व्यंतरे स्वर्गलोके ज्योतिर्लोके भी बंदे भुवन महितले यानी चैत्यालयानी
देवा सुरेन्द्र नर नाग समर्चितेभ्यः पाप प्रणाश कर भव्य मनोहरेभ्यः घंटा ध्वजादि परिवार विभूषितेभ्यो नित्यं नमो जगति सर्वजिनालयेभ्यः द्वौकुंदेन्दु तुसार हार धवलौ द्वावींद्र नील प्रभौ द्वौ बंधूक सम प्रभौ जिन ब्रशौ द्वौ च प्रियंगु प्रभौ शेषः षोडश जन्म मृत्यु रहता संतप्त हेम प्रभास ते संज्ञान दिवाकरा सुरनुता सिद्धिं प्रयच्छन्तु नः इच्छामि बंते चैवति कौसगो को तस्सालोच्यं एहलोय त्रिलोय उड्डलोय मी किट्टमा किट्टमाणी जानी जिन चेयाणी ताणी सब्बाणी तिसुविलोय सुभणवासीय बाणविंतर जोईसीय कप्पवासीयत्ति चौविया देवा सपरिवारा दिब्बेण गंधेण दिब्बेण फुफेण दिब्बेण धुब्बेण दिब्बेण छुण्डेण दिब्बेण वासेण दिब्बेण नाणेण निच्चकालम अंचन्ति पूज्यन्ति बंदन्ति नमंसन्ति अहमवि ई संतो तं संतायम निच्चकालम अच्छेमी पूज्येमी बंदामी नमंसामी दुःखखौ कम्मखौ वैलाव सुगई गमनम समाय मरणम जिनगुण संपत्ति हो दुम अखिल लोक को किया प्रकाशित अद्भुत पुण्य दे तारण है पाप प्रणाशक तथ्य रूप है परिनिर्वाण में कारण है श्री गौतम आदि सब गणधर वर्धमान प्रभु को ध्याऊं परम चैत्य भक्ति को गाता पूर्ण जगत का हित चाहूं कनक कमल पर चलने वाले भगवन श्री अरहंत रहे अमर मुकुट मणि प्रभास चुंबित चरण कमल जयवंत रहे क्रूर हृदय अभिमान के कारण निज स्वरूप से जो च्युत हैं वैर परस पर भूल शांत हो प्रभु चरण में जब नत हैं जैन धर्म जयवंत रहे जो स्वर्ग मोक्ष में पहुँचाए कुगति कुमार्ग क्लेश का नाशक भव बंधन से छुड़वाए पंच प्रमाण विविध नयुत जो अमृत समझिन वाणी है अंग पूर्व और बाय भेद दो भव तारक नासानी है जयवंत हो ज्ञान आपका अनेकांत में भंग है साथ व्यय उत्पाद द्रव्य गुणशाली द्रव्य दिखाए जिसने ख्यात केवल ज्ञान की यही स्तुति निरुपम सुख का खोले द्वार दोष रहित अविनाशी अव्यय गुण संपद भरती भंडार जीवन मुक्त हुए जो जग में सब अरहंत को नमन करूं ज्ञान शरीरी शिवपुर वासी सभी सिद्ध के चरण नमो सब आचार्य उपाध्यायों को सर्व साधु को वंदन है जगत वंद्य पंच परम पद भव्य जीव आलंबन है मोह महाशत्रु को जीता दोष अठारह नष्ट किए अनावरित है ज्ञान और दर्शन रज को पूर्ण विनष्ट किए रहस्य संज्ञा अंतराय की हटा पूर्ण बल प्रकट किया नमो पूज्य अरहंत प्रभु को इंद्र चरण में मुकुट रखा उत्तम क्षमादि दस धर्मों के समूह का साधन है सकल लोक के प्राणी गण को एकमात्र हित कारण है मुक्ति धाम पहुँचाने वाला
अतुलनीय है ये धाता। जिन वर कथित धर्म को वंदु वीत राग में ये त्राता। 14 पूर्व से जो शोभित द्वादशांग श्रुत ज्ञान महा। अंग बाय और उपांग जिसमें अवगम अमित कथान रहा। मिथ्या ज्ञान तिमिर आच्छादित लोक में एक परम ज्योति। नमन सदा जिन वचन को करता अजे ये अद्भुत मोती। भवन वासियों के भवनों में कल्प अतीत विमानों में। व्यंतर देवों के आवास में ज्योतिष लोक के यानों में। और मनुजवा मध्य लोक में जितनी जिनवर प्रतिमाएं। त्रिभुवन से वंदित इन सबको त्रिधा नमो भक्ति गाए। भवातीत तीर्थेश के जितने भी इस जग में जिनाले हैं। सुरपति नरपति वा धरणेन्द्र से अर्चित ये मुक्ताले हैं। भव ज्वाला जो सब प्राणी को हर पल जग में जला रही। करूं वंदना शांत अगन हो चाह ये मन में जगा रही। इस प्रकार प्रभु पंच परम पद के चरणों में नमन किया। सर्वोदयी है तीर्थ जरम जिन जिन वाणी की शरण लिया। जिन प्रतिमाएं और जिनालय की स्तुति मैं करता हूँ। विमल बोधि जो इष्ट विज्ञ को प्राप्त मुझे हो कहता हूँ। तीन लोक के शाश्वत जिन ग्रह नहीं किसी से निर्मित हैं। दीप्तिमान है सदा जगत में चैत्य मणि में बिंबित हैं। भव्य जीवों से निर्मित जग में और रहे जितने सारे। मनुज अमर पूजित इन सबको नमन करूर मैं धारे। दीप्तिमान भामंडल शोभित जिनकी आभा बड़ा रहा। उपमातीत जिनेश्वर प्रतिमा सुडोल सुंदर दिखा रहा। विघ्न विनाशक दृष्टि प्रदायक शाश्वत लक्ष्मी के दाता। कर अंजलि में शीस झुकाऊं सदा रहे भक्ति नाता। आयुध आभूषण आवरण और विकार से रहित जिना। की ये सुंदर प्रतिकृति है प्रतिमाओं में तेज घना। जग में ये कृत कृत्य हुए हैं चैत्यालयों में दिखलाती। अपने कलमश की शांति को करूं वंदना शुभ दात्री। परम शांत ये रूप मनोहर बिन बोले ही बता रहा। सभी कषायों की मुक्ति से पूर्ण रमा संग दिखा रहा। जन्म मरण संसार विनाशक जिनवर की ये प्रतिमाएं। करता हूँ मैं प्रणाम सबको पूर्ण विशुद्धि हम पाए। जिन बिंबों की ये शुभ भक्ति अतिशय पुण्य प्रदायक है। लगा रहे तन मन वचनों से पाप मार्ग अवरोधक है। अर्जित पुण्य का फल ना चाहूं इंद्रिय सुख सुर लोक गमन। जन्म जन्म जिन धर्म मिले और जिन भक्ति में लिप्त हो मन।
युगपद सभी पदार्थ को जाने जिनका ऐसा निर्मल ज्ञान। केवल दर्शन आदि गुणों से जगत पूज्य अरहंत महान की प्रतिमाओं का मैं कीर्तन करता हूँ बुद्धि अनुसार। कर्म नाश में बने सहाई चरणों में इतनी मनुहार। अधोलोक में भवन वासियों के भवनों में विराजमान, नहीं किसी से निर्मित जग में अपने आप है दीप्तिमान। उन सब प्रतिमाओं को नमन हो अक्षय वैभव युक्त वहां। पंचम गति प्रदान करें वो भव दुखों से जितनी भी प्रतिमाएं प्राकृत मध्य लोक में स्थित हैं। और बनाई गई भव्य से सूरी मंत्र से मंत्रित हैं। उन सब को मैं पूर्ण भक्ति से मन वच तन से नमन करूं। पूर्ण मुक्ति की चाह हमें बस सदाचरण में रमण करूं। व्यंतर सुर के विमान जितने अचल जिनालय धार रहे, सदा उदित अनगिन ये सारे भव्यों को नित तार रहे। जन्म जन्म में अर्जित जितने सभी दोष का नाश करें। मुक्ति पथ के परम प्रदर्शक शाश्वत दिव्य प्रकाश भरें। ज्योतिषमान विमान है जिनके जिन ग्रह जिन में बने हुए। ज्योतिष देव करें नित अर्चन अद्भुत वैभव भरे हुए। असंख्यात शाश्वत ये जग में भक्ति भाव से करूं नमन। क्षण भंगुर सब वैभव तज कर पा जाऊं मैं मुक्ति गगन। कल्प और कल्पातीतों में जितने भी हैं देव्य विमान, सभी जिनालय से शोभित हैं, अतुलनीय हैं जिनकी शान। सुर मुकुटों की मणि प्रभा से जिन बिंबों का हो अभिषेक, सिद्धि का अभिलाषी मैं भी नमन करूं सबको सिर टेक। अंतरंग बहिरंग विभूति युक्त प्रभु अरहंत रहे। अनंत गुण का कीर्तन करने कोई नहीं जयवंत हुए। इन अपूर्व गुण युक्त बिंब की स्तुति को करने तैयार। और न कोई आस है मन में कर्माश्रव का बंद हो द्वार। महानदी सम श्री अरहंत है द्वाद सांग जिसमें है घाट। त्रिभुवन के सब भव्य जीव को पार लगाने तीर्थ विराट। लौकिक तीर्थ जगत के सारे केवल तन का ताप हरे। तीर्थ जिनोत्तम जग में अद्भुत मन का मैल भी साफ करे। लोकालोक बस भी तत्व का बोध कराए सम्यक ज्ञान। नहीं किसी से भी है बाधित रात और दिन है प्रवाहमान। शोभित होते दोनों इसके विशाल निर्मल तीर यहाँ। नाम है जिनके शील और व्रत हर लेते भव पीर महा। धर्म शुक्ल के ध्यानी ऋषिवर राजहंस से शोभित हैं। गुप्ति समितियां और अनेकों गुण बालू से गुंफित हैं।
स्वाध्याय के मंद घोष से सारा नभ ये गूंज रहा। विस्मित है सब तीर्थ को लख कर उपमा क्या ना सूझ रहा। क्षमा रूपी है भवर हजारों पूर्ण ताप को हर लेती। सब प्राणी पर दया पुष्प सम लिए लता शोभित होती। लहराती है लहर जहां पर दुष्य परिसय नाम लिए। चहूं और जो शीघ्र फैलती क्षण क्षण अल्प विराम लिए। कलुषित होती जिनसे आत्मा नहीं कषाए झाग वहां। फिसलन का ना डर है जिसमें राग द्वेष शैवाल कहां। ना है कीचड़ महामोह का सब स्पष्ट झलकता है। मरण रूपी ना मगर वहां पर निर्भय भक्त विचरता है। श्रेष्ठ ऋषि जब स्तुति करते मंद घोष अति मनहर है। गूंज रहा है परिसर मानो पक्षी गण का कलरव है। विविध तपों से युक्त तपोधन ऊंचे यहाँ किनारे हैं। कर्माश्रव का संवर करते बांधे कर्म उखाड़े हैं। संग चतुर्विद के जो नायक गणधर आदि पूज रहे। चक्रपति सुरपति को लेकर पुरुष प्रधान ये भव्य कहे। परम तीर्थ में पूर्ण भक्ति से इन सब ने स्नान किया। कली काल का कलुष हटाकर निर्मल आत्म पान किया। नहीं कोई भी जीता इससे अजित परम गंभीर रहा। पावन करता सभी भव्य को जग में परम पुनीत महा। इस नपन की इच्छा लेकर महातीर्थ में उतर रहे। सभी कर्म का मैल ये छूटे भक्ति भाव मन उमड़ रहे। नहीं काली मां नयन कमल में सकल क्रोध अग्नि जीती। तिरछी नहीं निगाहें पड़ती विकार में रात्रि बीती। विषाद मद को नष्ट कर दिया छाई है अद्भुत मुस्कान। स्वयं आपका मुख कहता है शुद्ध हृदय की हूँ पहचान। आभूषण नाराग काम को जीत गुणों से सजे हुए। यथा जात सम दोष रहते हैं अंबर दिक के चढ़े हुए। निर्भयता है रहे निरायत हिंसा का कुछ काम नहीं। नष्ट वेदना पूर्ण तृप्त है भुक्ति का अब नाम नहीं। रहते सम नख केश हमेशा रजमल तन को ना छूती। खिले हुए नव कमल पुष्प चंदन सम सुरभित होती। सूर्य चंद्र वज्रादिक तन पर लक्षण शोभित 108। कोटि दिवाकर समतन आभा हर पल लखना चाहे आंख। राग देश और मोह प्रबल ये मुक्ति मार्ग अवरुद्ध करें। इनसे कलंकित चित्त है जिनका प्रभु दर्शन से शुद्ध बने। किसी दिशा से भी देखें पर सम्मुख आप नजर आते। शरद ऋतु के निर्मल नभ पर चंद्र सहित मंडल पाते। अमरेश्वर के मुख
चल रही। जिनवर के चरणारविंद को पाने हर पल मचल रही। रूप आपका महा मनोहर सब दोषों से मुक्त करे। अंध बनाए कुमत तीर्थ सब उनसे शीघ्र बिरा। मान स्तंभ सरोवर निर्मल जल से भरी हुई खाई। पुष्प वाटिका कोट नाट्य ग्रह उपवन ध्वजा वेदी पाई। शाल कल्प तरुवन की बाड़ी स्तूप महल की मालाएं। कोट स्फटिक नर सुर मुनिगण पीठ स्वयं भूजिन पाए। पूज चैत्य सद भक्ति का किया है कायोत्सर। आलोचन उसका करूं दोष नाशने सर। ऊर्ध मध्य और अधोलोक में जितनी जिनवर प्रतिमाएं शाश्वत और कराई निर्मित सूरी मंत्र मंत्रित पाए। तीन लोक में वास है जिनका भवन वासी और व्यंतर गण। ज्योतिष कल्प लोक के वासी सब अपने परिवार के संग। दिव्य गंध ले दिव्य पुष्प ले दिव्य धूप वा चूर्ण लिया। दिव्य वस्त्र और दिव्य नवन ले भक्ति भाव से पूर्ण जिया। नित्य काल ये अर्चन पूजन वंदन और नमन करते। धन्य अपना जीवन माने जब चरणों में सिर धरते। मैं भी उन सम सभी चैत्य को भक्ति भाव से नमन करूं। नित्य काल में अर्चन करता पूजन वंदन शरण गहूं। दुखों का क्षय कर्मों का क्षय बोधि लाभ सदगति चाहूं। मरण समाधि प्राप्त मुझे हो जिन गुण संपत्ति पाऊं। जिन गुण संपत्ति पाऊं। जिन गुण संपत्ति पाऊं।